गाड़ी और रोल्स रॉयल वो सब। तो रॉल्स रॉयल किसका इसका है? तो रॉल्स रॉयल BMW और मिनी कूपर एक ही ग्रुप का है और बेंटली। इसमें साला ये ऐसा फोटो पार तो व्हाइट व्हाइट क्यों आ जा रहा है साला? व्हाइट व्हाइट आ जा रहा है ना किधर? इसका। हाँ ये इतना शाइनिंग मार रहा है तो आएगा ही ना। लाइट का ये जो देख डायमंड जैसा डायमंड चमक रहा है। मिनी कूपर बेंटली BMW मारू पड़े की बॉडी पर मारते हो? हाँ आपकी बॉडी पर हमारे ऊपर है ना दबा दबा लिखा है। मस्त शाइनिंग दे रही है गाड़ी।